नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल सक्सेस शॉर्टकट पे। बहुत ही बड़ी अपडेट है, वो आपकी रिजल्ट को लेकर निकल के आ रही है कि भी रिजल्ट आपका कब आएगा और कैसे आएगा। मैं जी अभी आपको लग रहा है कि भी आपका 2 गुना का रिजल्ट है, उसमें कट ऑफ जारी की जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं होने वाला। 2 गुना की आपकी कट ऑफ जारी नहीं की जाएगी, आपकी रैंक वाइज आपका रिजल्ट है वो रिलीज़ किया जाएगा। ठीक है, तो आप तो एक तो देखो, ये जो पशु परिचय टॉपर जो ग्रुप है इसमें जुड़ सकते हो। ठीक है, इसमें आपको टॉपर्स बंदे हैं वो देखने को मिलेंगे। आप ये अपने विचार यहाँ पे रख सकते हो। हर जो मतलब नॉर्मल जो मेंबर है वो अपने विचार यहाँ पे रख रहा है, अपनी तरफ से कट ऑफ बता रहा है, नॉर्मलाइजेशन को लेकर डिस्कस हो रहा है। तो कमेंट बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उससे आप यहाँ पे ज़रूर जाना भाई। अब अगर हम बात करें, ये जो पशु परिचय टॉपर ग्रुप है, इसमें किसी बंदे ने एक एनालिसिस किया था आपका कि भाई कितने नंबर पे आपका सिलेक्शन हो, मतलब कितने रैंक पे आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक है, अभी कौन सी रैंक तक, जैसे देखो अभी 2 गुना की जैसे रैंक आएगी आपकी, कट ऑफ आपको यहाँ पे नहीं बताई जाएगी उसमें शायद, और उसमें आपके रैंक आएगा और रैंक के हिसाब से जैसे आपको पीडीएफ सामने मतलब आएगी तो आपको ये पता होना चाहिए कि कितने रैंक तक आपका रिजल्ट अगर मतलब आता है, कितने रैंक तक अगर आपके रोल नंबर आते हैं, तो फिर आपका मतलब कंफर्म होगा या नहीं होगा। फिर आपको मतलब ये है कि रिजल्ट आने के 2-3 घंटे तक वेट नहीं करना पड़ेगा किसी यूट्यूबर की, मतलब ये वीडियो देखना, किसी टीचर की, किसी कोचिंग की वीडियो देखने के लिए इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा कि इतनी रैंक तक हम सेफ़ हैं या नहीं है। वो चीज़ हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। चैनल को सब्सक्राइब और मतलब इस ग्रुप से ज़रूर जुड़ जाना अगर आप जुड़ना चाहो तो। अब मैं आपको बता देता हूँ कि क्या कट ऑफ रह सकती है फाइनल, और नॉर्मलाइजेशन में कितना नुकसान होगा, और क्या इसमें मतलब ये है कि भी आपका जैसे अभी मतलब रैंक आएगी तो कितने रैंक तक आप सेफ हो। तो यहाँ पे एक बंदे ने एनालिसिस करके ये डाल रखा है इस ग्रुप में कि भी मतलब जैसे यूआर सामान्य की जो पोस्टें हैं वो 1443 हैं, 832 ओबीसी की हैं, टोटल मार्क के ये 2275 पोस्टें हैं। अब मतलब इसमें से माइनस भी होंगी, कौन सी होंगी, जो हॉरिजॉन्टल जो रिजर्वेशन है जैसे पीएस कैंडिडेट का, और जो आपका मतलब खिलाड़ी हैं, इसके अलावा जो मतलब एसीएम मतलब जो अपने एएसएम हैं, एक्स सर्विसमैन, उनका, तो वो चीज़ अगर हम यहाँ पे माइनस कर दें, जैसे विशेष योग्यजन की अगर सीटें अगर हम देखें तो 230 सीटें हैं इसमें, ओबीसी और आपकी यूआर, इनमें आप ये मान के चल सकते हो कि भाई 120 के आसपास सीटें हैं वो इन कैटेगरीज में आ जाएंगी इसमें से। ठीक है, हाफ मान सकते हो आप। और जो आपकी एक्स सर्विसमैन वाली हैं वो टोटल आपकी 260 प्लस 149 सीटें हैं। इनमें से ये तो कन्फर्म है कि भी आपकी ओबीसी वाली तो सभी भरी जाएंगे। ठीक है, ओबीसी वाला में कोई ये नहीं है कि भी कुछ बचेगा, ओबीसी वाली सभी सीटें भरी जाएंगी, क्योंकि इसमें ये होता है कि भी जो कैंडिडेट जिस कैटेगरी से ओरिजेंटल में, वो उसी का मतलब ये है कि भी सीट है वो खाता है। तो यहाँ पे जनरल वाली हैं वो लगभग आप ये मान के चलो कि भी 60 सीटें ही भरी जाएंगी, 200 सीटें यहाँ पे खाली जाने वाली हैं। ठीक है, वो खाली जाएंगी, वो अपने नॉर्मल जो कैंडिडेट है उनको मिल जाएगी। ठीक है, तो वो फ़ायदा हमें यहाँ पे हो जाएगा। तो इसमें जनरल की मुश्किल से 60 सीटें भरी जाएंगी, ओबीसी की लगभग भरी जाएंगी। तो टोटल सीट कितनी गई, 120 पीएच कैंडिडेट की गई और 210 ये गई, तो टोटल 330 सीटें हमें यहाँ पे माइनस करनी है। 2275 में से 330 अगर हम माइनस करते हैं तो हमारे सामने आता है कि भाई लगभग 1945 सीटें अपनी सेफ हैं। 1945 तक तो बिल्कुल ये है कि भी आपका कन्फर्म सिलेक्शन है। ठीक है, 1900 तक मानो कि भी आपका कन्फर्म सिलेक्शन है। 1900 तक अगर ओबीसी के किसी कैंडिडेट का ये है कि भी नंबर आता है 1900 रैंक तक, तो कन्फर्म, बिल्कुल कन्फर्म सिलेक्शन है, उसमें तो कुछ सोचने की भी ज़रूरत नहीं है। फिर अगर आगे अगर हम देखें कि भी कितने तक मतलब आपका हो सकता है कि भी मतलब उसमें भी आपके 90% चांस है कि भी कितने तक हो सकता है। तो ओबीसी में जैसे मतलब 3 नंबर का गैप आएगा तो उसमें कैंडिडेट घुस जाएंगे 500 के आसपास, अदर कैटेगरी के। लगभग 1945 प्लस 500 हम करते हैं तो 2445 आता है, और इसको भी मोटा मोटी अगर हम काट पीट के देखें तो 2350 तक तो मतलब ओबीसी सेफ है। मेन चीज़ ये कि 2350 तक अगर आपकी रैंक आती है, जिस दिन रिजल्ट आएगा लगभग 25 तारीख के आसपास से, 25 को कम चांस है लेकिन 26 के चांस ज़्यादा बन रहे हैं कि 26 को जैसे ही आपका रिजल्ट आएगा, उसमें आपको पीडीएफ में जब आप अपने रोल नंबर सर्च करोगे और आपको रोल नंबर के सामने जब आपकी ये अपनी कैटेगरी के साथ है आपकी मतलब ये है कि भी रैंक दिखेगी, तो उसमें अगर आपके 2350 से नीचे हैं कि जैसे 2100, 2000, 1900, 1600, तो आप ये मान लेना कि आपका सिलेक्शन श्योर यहाँ पे फाइनल में हो रहा है। ठीक है, ये है फाइनल की चीज़। ठीक है, और कितना ये इसमें अगर हम देखें कि भी कट ऑफ फाइनल की कितनी जा सकती है, कि एक अनुमान आपका ये अभी लग जाए आपको, और नॉर्मलाइजेशन में किसके कितने कम होंगे, तो वो भी देख सकते हो आप। देखिए
अब सबसे पहले हम बात कर लेते हैं नॉर्मलाइज स्कोर की कि कितने आपके कम हो सकते हैं और कितने आपके बढ़ सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा तो देखो चांस आपके घटने के अगर हम देखें कि भी किसके घटेंगे, तो आप सभी को पता है इस चीज़ का कि भी चौथी शिफ्ट में सबके नंबर हैं वो ज़्यादा आ रहे हैं, पहली शिफ्ट में सबके नंबर ज़्यादा आ रहे हैं। तो सीधी सी बात है, जिसमें नंबर टॉपर जिसमें ज़्यादा होंगे उसमें नॉर्मल कैंडिडेट के भी नंबर ज़्यादा होंगे, नॉर्मल कैंडिडेट के जिसमें नंबर ज़्यादा होंगे तो फिर आप ये मानो कि औसत ज़्यादा आएगा, औसत ज़्यादा आएगा तो फिर उसमें नॉर्मलाइजेशन में नंबर कम होंगे। तो ये आप सभी को पता होना चाहिए। और इसमें आपको देखने को मिल रहा है कि जो टॉपर आपको देखने को, जो भी मतलब कोई 130 बोल रहा है, कोई 125 बोल रहा है, कोई 128 बोल रहा है, वो या तो फर्स्ट शिफ्ट का मिलेगा आपको या फिर आपका फोर्थ शिफ्ट का मिलेगा। तो सीधी सी बात है, टॉपर इसमें ज़्यादा है, टॉपर ज़्यादा है तो नॉर्मल कैंडिडेट के भी नंबर ज़्यादा हैं, तो एवरेज ज़्यादा आएगा, एवरेज ज़्यादा आएगा तो नंबर कम होंगे। कितने कम हो सकते हैं, तो जो आपकी फोर्थ शिफ्ट है इसमें +5 आप मान के चल सकते हो, क्योंकि 5 प्लस तो कम होंगे ही होंगे। हो सकता है ये आंकड़ा 6 तक पहुंच जाए, हो सकता है ये आंकड़ा 7 तक पहुंच जाए, लेकिन 5 तो आप मान के चल सकते हो कि 5 इसमें कम होने के चांसेस पूरे पूरे हैं। ठीक है, बाकी आप इस ग्रुप में ज़रूर जुड़ जाना, इसमें आपको पूरे तरीके से समझा दिया जाएगा मेंबर्स के द्वारा कि भी किस हिसाब से यहाँ पे नंबर कम हो रहे हैं। पहली शिफ्ट की अगर हम बात करें तो पहली शिफ्ट में ज़्यादा तो कम नहीं होंगे, क्योंकि इसमें थोड़ा सा ये है कि भी आपके अटेंडेंस वाला फैक्टर और रहेगा, अटेंडेंस इसकी ज़्यादा थी। तो इसमें नॉर्मल मतलब जो नॉर्मल से भी डाउन जो कैंडिडेट थे, जिनको कुछ नहीं आता था, जिनके नंबर माइनस में आएंगे, तो वो क्या है कि भी एवरेज स्कोर को थोड़ा सा सही कर देंगे। तो इसमें ज़्यादा तो कम नहीं होंगे, लेकिन 1 या 2 नंबर इसमें कम होने के चांस पूरे लग रहे हैं कि भी 1 या 2 इसमें कम होंगे। ठीक है, फोर्थ में भी कम होंगे यहाँ पे। ठीक है, कहीं ये प्लस को आप वैसे प्लस मत समझ लेना कि भाई फोर्थ में बढ़ेंगे, 5 प्लस नंबर इसमें कम होंगे, ये यहाँ पे बोल रखा है। अच्छा, फर्स्ट में 1 या 2 हो जाएंगे। फिर अगर हम बात करें कि भाई सबसे इनके बाद किस में कम हो सकते हैं, तो इनके बाद सीधी सी बात है कि भाई 5वीं और 6ठी जो शिफ्ट है इनके नंबर कम होंगे। क्यों होंगे, क्योंकि जो 5वीं और 6ठी शिफ्ट है, जैसे इसमें मतलब ये है कि भाई बहुत ज़्यादा जो अटेंडेंस वाला सिस्टम रहा था कि भाई इसमें केवल वही कैंडिडेट गए थे जिनके मतलब कुछ तैयारी थी। जो नॉर्मल जो कैंडिडेट था, जिनको ये लग रहा था कि भाई हमारे नंबर माइनस में जा सकते हैं, मतलब 20 नंबर आएंगे तो फिर क्या ही जाके इतनी दूर मतलब क्या करना है हमको, तो वो कैंडिडेट यहाँ पे नहीं गए थे। क्योंकि मतलब आपको पता है कि भाई पहली शिफ्ट और दूसरी शिफ्ट तीसरी शिफ्ट को इन्होंने देख लिया था अच्छे से तरीके से, और उस टाइम ये हवा बन गई थी कि भाई 120 प्लस मेरिट जाएगी, क्योंकि इनकी शिफ्टों के नंबर देख के एक यूट्यूब पे माहौल बन गया था कि भाई 120 प्लस जाएगी। तो ये जो नॉर्मल से भी नॉर्मल कैंडिडेट थे, नॉर्मल से भी डाउन कैंडिडेट थे, उन्होंने सोचा हमारा क्या यहाँ पे होने वाला ही कुछ नहीं है, तो वो गए नहीं थे। ठीक है, तो जो 5वीं और 6ठी शिफ्ट है इसमें केवल जो जिनकी कुछ तैयारी थी, जिनकी मतलब किसी के 1 महीने की भी तैयारी थी ना, वो ही गया है। जिसके ये है कि भी कैसे मुंह उठा के जो जाने वाले कैंडिडेट थे, जैसे पहली और दूसरी शिफ्ट तीसरी शिफ्ट में गए थे, वो कैंडिडेट यहाँ पे नहीं पहुँचे। उससे क्या होगा कि इसमें मतलब नंबर ज़रूर कम बन रहे हैं 5वीं और 6ठी शिफ्ट के, लेकिन इसमें एवरेज ज़्यादा आ जाएगा। ठीक है, एवरेज ज़्यादा होगा तो इसमें नुकसान हो सकता है देखने को मिल जाए, लेकिन हम ये नहीं बोल सकते कि ज़्यादा नुकसान दे, ज़्यादा तो नहीं होगा इसमें, लेकिन 1 या 2 नंबर का आपको 5वीं शिफ्ट में नुकसान है वो देखने को मिल सकता है। 6ठी शिफ्ट में हो सकता है आपको मतलब ये जीरो, मतलब इसमें कुछ नहीं हो, ना तो इसमें बढ़ेंगे ना घटेंगे, ऐसा कुछ देखने को आपको 6ठी शिफ्ट में मिल सकता है। फिर बढ़ने के किसके चांसेस हैं, तो आपको देखने को मिलेगा कि शिफ्ट बची हैं 2, दूसरी और तीसरी। बढ़ने वाले तीसरे में ज़्यादा हैं भाई, तीसरे में आपके लगभग 4 से 5 नंबर बढ़ने के चांसेस पूरे पूरे लग रहे हैं कि भी 4 से 5 नंबर इसमें प्लस होंगे। ठीक है, 4, क्योंकि थोड़ा सा इसका मतलब ये है कि भी पेपर थोड़ा हार्ड है वो बताया जा रहा है, कैंडिडेट इसके मिल नहीं रहे, पता नहीं कहाँ गायब हो गए। जो भी आ रहा है वो केवल 115 116 120 तक तो मुश्किल से कोई पहुँच रहा है। तो 4 से 5 नंबर इसमें बढ़ने के पूरे आसार यहाँ पे लग रहे हैं। ठीक है, दूसरी शिफ्ट में भी मतलब ये पेपर है वो हार्ड बताया जा रहा है, इसका भी उत्कर्ष ने भी इसको हार्ड बताया था, लेकिन कैंडिडेट इसमें भी मिल रहे हैं। तो लगभग आप ये मान के चल सकते हो कि इसमें अगर फ़ायदा नहीं होगा तो नुकसान भी नहीं होगा। लगभग 1 या 1.5 नंबर का आप मान के चल सकते हो कि भी इसमें प्लस हो सकते हैं, माइनस नहीं होंगे इसमें। ठीक है, तो ये इसमें सिस्टम है वो रहने वाला है। ठीक है, और फिर अगर हम बात करें कि भाई आगे क्या है, भाई मतलब कट ऑफ क्या रहेगी इसकी, तो कट ऑफ को आप देखिए क्या कट ऑफ रह सकती है।
कट ऑफ का अनुमान एक ये लगाया जा रहा है कि भाई 120 से प्लस जाएगी। 120 से प्लस कितने जा सकती है? जनरल की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, ठीक है। जनरल वालों की कट ऑफ आपकी 121 तक, 121 या 122 तक आपकी कट ऑफ है, वो जा सकती है भाई। 122 तक के आंकड़ा यहाँ पे छू सकता है आपके जनरल का। तो ओबीसी की कितनी रहेगी? ओबीसी की लगभग आपकी 3 से 3.5 इसमें डाउन रहेगी, लगभग 118 या 119 तक आपकी कट ऑफ है, वो रहने के आसार यहाँ पे दिख रहे हैं ओबीसी के। बाकी के आप अपने अपने हिसाब से कम कर लेना कि जैसे आपकी ईडब्ल्यूएस की लगभग ओबीसी से भी 3 या 4 नंबर है वो डाउन रहेगी, एससी की ईडब्ल्यूएस से भी 1 या 2 नंबर डाउन रहेगी, एसटी की आपकी लगभग ईडब्ल्यूएस से 5 या 6 नंबर डाउन रहेगी। तो इस हिसाब से आप अपना अनुमान है वो यहाँ पे लगा सकते हो। कट ऑफ मेन ये अगर हम बात करें जनरल वालों की, तो ये कट ऑफ आपकी यहाँ पे ये दिख रही है। और कितने नंबर आपके बन रहे हैं, और ये ग्रुप में आप ज़रूर जुड़ के बता देना, और कमेंट में भी आप बता देना कि भी कितने नंबर आपके बन रहे हैं।